हेलो गाइस, मैं हूँ शयान अली और आप लोग देख रहे हैं सोक्यो टीवी। तो आज की वीडियो में हमें इतना मज़ा आने वाला। आज की वीडियो में हमारे पास है 3 चूज़े जो कि मैंने खुद के पाल रखे हैं। तो आइए उनके बारे में आपको मैं बताता हूँ और उनको दिखाता भी हूँ। तो चलिए गाइस, ये मेरे चूज़े हैं, ये देख सकते हैं आप लोग। चले पहले बड़े को निकालते हैं। आजा मेरे भाई, आजा यार, नखरे ना कर, आजा भाई यार, आजा चला। गाइस, आप लोग देख सकते हैं मेरे ये बड़े चूजे को। ये मैंने बिल्कुल छोटा सा पाला था और आज ये माशाल्लाह इसका कद भी काफ़ी बढ़ गया और इसकी आवाज़ भी काफ़ी चेंज हो गया और ये सुबह को उठ के अजाने भी देता है। गाइस, इसके पर देखिए आप, पर इसके काफ़ी रंग बिरंगे हैं और काफ़ी बड़े भी हैं माशाल्लाह। गाइस, इसके आप ऊपर वाली ताज देखिए जिसको कलगी कहते हैं, ये भी इसकी काफ़ी बड़ी हो चुकी है और नीचे वाली इसे पता नहीं क्या कहते हैं। तो इसका मैं आपको मुंह खोल के दिखाता हूँ। गाइस, तो इसका मुंह, इसकी गर्दन देखते कितनी लंबी है और इसकी गर्दन भी काफ़ी लंबी है। इसका स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा है और इसके पैरों में कीलें देखते कितनी बढ़िया। ये देख सकते हैं आप इसकी कीलें, ये देखिए, ये इसकी कील है। मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखा देता हूँ। ऐसे भी बच्चा नहीं छोटा है, इसलिए इसके भी थोड़ी थोड़ी कीलें आई हैं। तो गाइस, अब बढ़ते हैं हम अपने अगले चूजे की जानिब। अब लेते हैं हम दूसरे चूजे को, इसको जो गोल्डन खड़ा है। वो तो मुर्गा था जो हमने लिया, ये इसको देखते ही क्यों ना। गाइस, ये मेरी मुर्गी छोटी सी, इसके पूंछ भी काफी निकल रही है, इसलिए ये मुर्गी बनते हैं। देखिए इसके गाइस, इसकी पूंछ देखिए आप। तो भाई कुछ नहीं कर रहे, तो टेंशन ना ले, से हम कुछ नहीं कर रहे हैं। गाइस, इसके पर देखिए आप। गाइस, इसके भी रंग बिरंगे पर हैं, काफी बड़े हैं। इसका मुंह खुलता नहीं है, इसके नीचे वाली वो नहीं है, क्या कहते हैं उसे। इसका मुंह ऐसे खोल के दिखा देता है, खोलती है। गाइस, ये बड़े नखरे करते, ये नहीं अपना मुंह खोलती। गाइस, इसकी लंबी गर्दन देखते कितनी है, इसकी तो बस इतनी लंबी गर्दन है बस। चलिए गाइस, इसके अंदर कोई हमें खासियत नहीं मिली, पर है माशाल्लाह प्यारी है ये भी। अब काली मुर्गी की तरह बढ़ते हैं, वो भी मेरी मुर्गी है। अरे भाई पीछे हो जा। गाइस, ये जो मुर्गी है ना मेरी, ये बड़े नखरे करती है। इसके भी आप पूंछ देख सकते हैं, इसकी भी काफी लंबी पूंछ है, छोटी सी ही। गाइस, इसके पंजे देख सकते हैं आप लोग। गाइस, इसका मुंह देख सकते हैं आप लोग।
अच्छा इसके आंख देखिए, है ना मस्त इसकी आंख। यार हमने उन दोनों की नहीं दिखाई है ना आंख। चलिए गाइस हम आपको उन दोनों की भी दिखा देखते हैं। इसके गर्दन देखिए कितनी लंबी, इसके बाद इतनी गर्दन लंबी है। इसके पर देख सकते हैं आप लोग। इसके पर देखिए आप लोग। ये उड़ा रही है, बड़ी मारते, रफ्तार इसकी भी है तेज। गाइस इसके पर देखिए आप, इसके भी काफी बड़े पर है, पर इसके काले हैं, रंग बिरंगे नहीं इसके पर है। चलिए गाइस अब इसको हम दोनों, अब हम इसको अब देखते हैं वापस पिंजरे में। जा यार जा जा जा, तेरा अल्लाह भला करे, जा। गाइस इसकी मैं आपको आंख दिखाता हूँ। इसकी आंख देख सकते हैं आप लोग। अब मैं आपको अपने बड़े मुर्गे की दिखाता हूँ आंख। अब भाई आजा भाई, बड़े नखरे करता है। और यार आजा, तो आजा। गाइस इसकी आंख देखिए। तो चलो जाओ जाओ पिंजरे में अपने। पिजा गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की मेरी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो इस वीडियो के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब यहाँ से कर दीजिएगा। तो ऐसी वीडियो में मज़े बना कर आपके लिए बेहतर होऊंगा। तो तब तक के लिए बाय बाय।